Hello students, today we are going to see about a 4th standard English poem Raindrops. Listen, repeat, read aloud and sing. Okay students, first of all we read this poem. After that we discuss about the detailed meaning of this poem. Okay students, let's start the poem. Oh, where do you come from, you little drops of rain? Pitter patter down the window pane. Tell me, little raindrops, is that the way you play? Pitter patter, all the rainy day. I sit here at the window, I have nothing else to do. Oh, I wish that I could play this rainy day with you. The little raindrops cannot speak, but pitter patter pat means we can play on this side. Why can't you play on that? Now, students, we discuss about the detailed meaning of this poem. Oh, where do you come from, you little drops of rain? Oh, ए छोटी छोटी पानी की बूंदों, तुम कहाँ से आती हो? पिटर पैटर डाउन द विंडो पेन. और खिड़की के शीशे के ऊपर एक पिटर पैटर जैसा आवाज करती रहती हो. टेल मी लिटिल रेन ड्रॉप्स, इज दैट द वे यू प्ले? पिटर पैटर ऑल द रेनी डे. हे छोटी छोटी पानी की बूंदों, मुझे बताओ, क्या यही तुम्हारा खेलने का तरीका है? खिड़की के कांच के ऊपर दिन भर पिटर पैटर आवाज़ करते रहने का. रेन ड्रॉप्स यानी पानी की बूंदें, विंडो पेन यानी खिड़की का शीशा, रेनी डे यानी बारिश के दिन. आई सिट हियर एट द विंडो, आई हैव नथिंग एल्स टू डू. ये छोटा बच्चा कह रहा है इन बारिश के बूंदों को कि मैं दिन भर यहाँ खिड़की के पास बैठे रहता हूँ, मुझे दूसरा कोई काम नहीं है. नथिंग यानी कुछ भी नहीं, एल्स यानी दूसरा कुछ. ओह, आई विश दैट आई कुड प्ले दिस रेनी डे विथ यू. ये छोटा बच्चा कहता है इन बारिश के बूंदों को कि इस रेनी डे में, इन बारिश के दिनों में मैं तुम्हारे साथ खेलना चाहता हूँ. द लिटल रेनड्रॉप्स कैन नॉट स्पीक बट पिटर पैटर पैट मीन्स वी कैन प्ले ऑन दिस साइड. Why can't you play on that? ये बारिश की बूंदें बोल नहीं पाती, लेकिन उनका आवाज़ आता है पिटर पैटर पैट. एंड इसका मतलब ये होता है कि हम इस साइड खेलते हैं, तुम उस साइड खेलते रहो. इन दिस वे वी कंप्लीटेड दिस पोएम. ओके स्टूडेंट, वी मीट इन द नेक्स्ट वीडियो विथ डिफरेंट सब्जेक्ट. तब तक के लिए गुड बाय, नमस्ते, टेक केयर.